मशीन है नहीं। और प्रदीप तैयार है अब खड़ा करने के लिए। ये तेरा बर्मा खोलो भाई ढक्कन। टेप का मुंह ढूंढ रहे हैं, मिल नहीं पा रहा है। शर्मनाक हार के बाद किसी बांग्लादेश मैदान में आज इंडिया को चुनौती पाओ टाइम लगेगा दुकान। टेप का मुंह मिलेगी आगे कुर्सी लो ऐसे पकड़ लेंगे, पता भी नहीं चलेगा।